I'm audible. Hello. Hello. Hello, everyone. Am I audible? If yes, then let me know. If not, then also let me know. Hello, everyone. Okay, everyone, if you are there, please put one. I'll see. Plus one put karo yaar. Or I think only seven today, including me. Everyone, those who are here, just please put yes or plus one. See, if I am spending time here, you guys have to put comment every time. If you know, if you get it, if you didn't get it. Just put plus one, minus one, didn't got anything. If I'm giving time, you should also be that much curious about this topic because, okay, आज कौन सा है टॉपिक? रेफ्रिजरेशन वी आर टेकिंग टुडे आई गेस. ओके, सो टॉपिक वॉज रेफ्रिजरेशन फ्रीजिंग ना. एवरीवन, हैव यू गोन थ्रू द प्री क्लास मटेरियल? The one which I have sent. So only few students are here, only 8 students. That's why only 8 students are there. That's why I don't want to come on YouTube because it will charge me lots. But anyhow, it's okay. ठीक है. So let's shall we start? Anyone, just please put comment if my voice is not good. So shall we start or not? यार इसीलिए गूगल मीट अच्छा लगता है यार, वहाँ पे टू वे कन्वर्सेशन हो जाता है. हियर इट्स वेरी हार्ड टू हैव अ टू वे कन्वर्सेशन बिकॉज यू गाइज यूज टू कमेंट वेरी स्लोली एंड सम गाइज यूज टू फील आई ऑल्सो इन पुटिंग कमेंट. Yeah, make it a two-way connections. Then only we can have maximum output from these classes. Otherwise, it is very hard to cope up. Guys, share this link to every visiting. I'll come every day. Don't worry. We will have maximum topics to be covered in this time. ठीक है, तो चलिए. So I'll just let you know first thing that किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, मीन्स हाउ मेनी विच विच टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस दे यूज टू आस्क. सो जनरली देर आर थ्री कॉन्सेप्ट्स विच इज दे यूज टू कवर. ओके, कंसेप्ट वन. सो व्हाट जनरली हैपेंस, they ask the cooling the load calculation and it's very easy and it came two to three times. These are also in agri engineering that particular load calculation question came. Okay, then concept two was
COP and work output calculation type of questions is coming. ठीक है, ये दो टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे आपको. Is my screen visible? Okay, then the third, the most important one is the concept 3. Why I am writing with the red pen? Because it's very important. This time, chance is there, it won't come. Because last year it came, but let's hope. Aa gaya to tumhara luck hai. Freezing time calculation. By PE, that is Planck's equation. I know you guys have already covered, but I will be covering one of the short tricks which you guys will be liking. और कुछ लोगों को formula याद करने में दिक्कत आ रहा है, so that we can solve it, solve here, no worry. So देखते हैं चलो क्या होता है. Okay, then another type of concept is the next one is you have to calculate the thickness. Concept 4 was. Slab on ice home crab surface. Okay, remember this. ठीक है, और एक brainstorming storm में दूंगा आपको बहुत जल्दी, but before that I think till now how many of you guys like which concept you have good command and which concept you don't have good command? Just tell me so that if I will know that particular topic is very hard for everyone, I'll give maximum time on that particular topic rather than covering the topics which you have already good confidence on it. So just put the concept number 1, 2, 3, 4. Just put the number if you are not confident now. The topics which are not confident, put the number which 1, 2, 3, 4. Which topic you don't have much confidence on that. So particularly on that, I'll put more emphasis. Put the number in the chat box. Don't worry, the class will go smoothly. Don't just go out and come in, rather than unless it is a network issue. अभी तक कोई comment नहीं आया यार. Okay, so I'll by the time you guys put comment, I'll just start the topics with the load calculation. It's one of the important yet easy concept. Okay, the concept number 1, C1, and we'll solve some questions. No worry. For all the types of question, so just first start. Let's start with the okay. Ramu is want ice cream from or kulfi of orange flavor. Okay, so what the person have to do who is making kulfi? What he will do? He will just mix the flavor. Okay. Plus water, make a composition of it, and just he will go to the freezer and freeze it and get the kulfi here, and this kulfi he will sell it to this Ramu. Okay, so our aim is not to know here which type of flavor is used or which particular type of thing is this. Our major concern is how much heat he have to remove in order to get the particular kulfi. Okay, so initially what was here, I think it's one visible mixer at T1 temperature. Theek hai, chalega. Then you have to go to, so as we are mixing something in the water, then there will be depression in the freezing point. Means the what is the freezing point of water? It's 0 degrees Celsius. But if you are mixing something in the water,
the freezing point will get depressed and the temperature will go down. TF, okay, let's assume it's a TF. Then again you have to go to this hardening temperature, generally known as hardening temperature of ice cream, okay, or anything, storage temperature bol do usko. ठीक है चलेगा स्टोरेज टेम्परेचर. सो यहाँ पर आपका आ जाएगा टी ऑफ टू, ये हमारा फाइनल टेम्परेचर है. सो व्हाट हाउ व्हाट आर द मैकेनिज्म इज गोइंग इन दैट. पहला यहाँ पे आएगा आपका सब्लिमेशन हीट SH. ठीक है अब इसके अंदर ये दिस आइस फॉर्म, ओके सो यहाँ आपका LH जाएगा लेटेंट हीट. ठीक है और ये लेटेंट हीट यहाँ पे आपका ये मिक्सर इन लिक्विड लिक्विड फेस में है और यहाँ पे आपका मिक्सर है आइस फेस में, मीन्स इट्स हैज कन्वर्टेड इट्स फेस. ठीक है फिर यहाँ से आपका टी2 जाएगा. तो ये पर्टिकुलर रीजन होगा आपका SH इन आइस सेक्शन, दैट इज सेंसिबल हीट इन आइस सेक्शन, दैट इज सेंसिबल हीट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर टेम्परेचर चेंज. ओके एंड दिस इज फॉर मिक्सर और लिक्विड सेक्शन. So, generally sensible, एक क्वेश्चन आया हुआ है गेट में. सो सेंसिबल हीट, अरे भाई होल्ड ऑन, चलेगा. सो सेंसिबल हीट, so it is responsible for temperature change. Ignore my handwriting, just remember, learn the concept, okay, and try to make the notes simultaneously. Okay, responsible, okay, so hold on. Responsible for temperature change only, mark my words, temperature change only. Temperature change only, okay, mark my words, okay. Then next is latent heat. Okay, it is responsible for aapko IIT confuse karega with these words only and maybe, okay. फोर मतलब मैक्सिमम लोगों को फोर्थ में कंसेप्ट हिला हुआ है. ओके ठीक है आई विल चेक इट आउट, नो वरी, विल सी. इजी क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन करेंगे अच्छे से करेंगे. ठीक है सो हम लोगों का अल्टीमेटली क्या था, आई विल जस्ट वाइंड अप इन अ स्मो नो टाइम. ओके सो टी वन से यहाँ पे गए आपका टी एफ एंड अगेन इज गोइंग टी एफ, देन अगेन इज गोइंग टी टू, चलेगा. सो ये आपका लिक्विड स्टेट है, ये लिक्विड स्टेट है, ये आइस स्टेट है और सॉलिड स्टेट है, और ये आइस अगेन सॉलिड स्टेट है, आइस और सॉलिड. सो अल्टीमेटली हमको देखना क्या है, सो फर्स्ट तो क्यू लॉर्ड, अरे भाई Am I audible ना? I guess you guys are hearing. So Q load क्या होगा? हम लोगों को first temperature change. So बचपन में पढ़ा था कि temperature change के लिए कुछ equation associated है. What was that? M dot
Cp into delta T. Delta T means T1 minus Tf. Don't go anywhere. I'll just give you one important thing. अभी अगर ध्यान भटका तो खत्म. नजर हटके दुर्घटना घटी. Okay. So here this is a latent heat. Okay. LH. This is sensible heat. This is latent heat. Okay. So क्या होगा ultimately? Here you have to apply how much amount of water is converting into ice or the liquid is converting into solid. Okay. Then m dot of Cp dash, because the Cp of liquid is different from the ice part. Okay. Tf minus T2. यहाँ मैंने Tf. Okay. Simply है ये लिखना है. और don't worry about the कहाँ कौन सा temperature लगेगा. अभी बताया जाएगा. So ultimately होगा क्या? ठीक है. See, हम लोगों को नो वरी अबाउट टेम्परेचर साइंस. नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, डोंट वरी. ट्रीट ऑलवेज एज पॉजिटिव. पॉजिटिव ट्रीट करें उसको, क्योंकि देखना -30 होगा, कहीं -2.5 होगा, कहीं 25 होगा. ये T1 है, ये आपका Tf है, ये आपका T2 है. सो कन्फ्यूज जाओगे कि साला यहाँ माइनस आ रहा है, यहाँ प्लस आ रहा है. डोंट वरी, लीव इट. अल्टीमेटली हम लोग को डिफरेंस लेना है. डोंट थिंक अबाउट नेगेटिव. काट दो नेगेटिव को, पॉजिटिव बना दो सबको. ओके. सो व्हाट वाज दैट? यहाँ पे हम लोग देखेंगे T1, दैट इज 25. व्हाट वाज Tf? 2.5. अल्टीमेटली डिफरेंस लेना है, खत्म. यहाँ पर देखो क्या है, Tf 2.5, फॉरगेट अबाउट नेगेटिव. ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, T2. फॉर्मूला मैंने थोड़ा गड़बड़ किया है. यहाँ पर T2 लिखना, यहाँ पर Tf लिखना. मैं ऑलरेडी एडजस्ट कर चुका हूँ फॉर्मूला को. T2 माइनस Tf लिखना. ओके. सो T2 माइनस Tf, सो 30 माइनस का, उसको हमने प्लस बना लिया, -2.5. सॉल्व इट, डायरेक्टली आपको एक आंसर मिलेगा. डन. ठीक है, सिमिलर टाइप एक प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे. जस्ट राइट डाउन द प्रॉब्लम. आई राइट द फॉर्मूला वंस अगेन. ओके, इन अ फ्रेश मैनर. अभी तक किसी को डाउट है तो बोलो. एम डॉट सी पी T1 माइनस Tf प्लस एम डॉट लैम्डा. अभी एक ट्विस्ट आएगा, ठीक है, डोंट वरी. लैम्डा, और यहाँ पे अगेन यू हैव टू राइट एम डॉट सी पी डैश, देन T2 माइनस Tf. अब टेम्परेचर का साइन भूल जाना, बस याद रखना कि कहाँ क्या है. सीधा आंसर आएगा, डोंट वरी. ओके, इजी वे में एक कैलकुलेशन करेंगे हम लोग. टिल नाउ एनी डाउट एनीवन हियर? नहीं है, ठीक है. एक क्वेश्चन लिखो जल्दी, फास्ट. हेलो, कैन यू हियर मी? आर यू गाइस देयर? हो तो प्लस वन मारो. ठीक है, और एक चीज लिखना बाकी है, वो बता देता हूँ मैं, कि अल्टीमेटली वो लोड आपसे डायरेक्टली नहीं पूछेंगे. होगा तो सीधे पूछेंगे, तो बहुत रद्दी सवाल है. दे विल ट्राई टू कन्वर्ट इनटू टन्स और समथिंग. ओके, सो टन्स क्या होता है? इट्स 3.52 किलोवाट, और यू कैन राइट किलो जूल पर सेकेंड. सो जो भी आपका वैल्यू आएगा उसको 3.52 से डिवाइड मार देना, आपका टन्स में आंसर आ जाएगा. खत्म है. ओके, सो राइट डाउन अ प्रॉब्लम. लिखोगे ना गाइस? आर यू देयर?
इसको जनरली हम लोग कैपेसिटी भी बोलते हैं रेफ्रिजरेशन इसके. ओके सो यहाँ से हम लोगों को सब कुछ निकालना है. राइट डाउन अ प्रॉब्लम 2000 केजी ऑफ एप्पल्स. तुम लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा लेकिन मैं थोड़ा मॉडिफाई करूँगा उसको. ठीक है, क्वेश्चन है 20,000 के इज टू बी फ्रोजन. काला लेते हैं, काला अक्षर भेज बराबर इज टू बी फ्रोजन इन एंड टू बी स्टोर्ड एट अ टेम्परेचर ऑफ -25 डिग्री सेल्सियस ले लिया. ठीक है, -5 ले लो यार, 25 मत लो. इतने डिग्री पे भाई मेलानिन प्रोडक्शन हो जाएगा हाई अमाउंट में और आपका ब्राउनिंग ऑफ एप्पल्स विल टेक प्लेस. ठीक है, तो उसके बाद भगवान ने दे दिया कि इनिशियल टेम्परेचर भाई कश्मीर में रहना 17 डिग्री सेल्सियस ले लो. इनिशियल टेम्परेचर ऑफ द एप्पल 17 डिग्री सेल्सियस है. ठीक है, और हम लोग एस्टिमेट कर लेते हैं कि द स्पेसिफिक हीट ऑफ, चलो अब मैं डायरेक्ट पूरा क्वेश्चन नहीं लिखूंगा तुमको, स्पेसिफिक हीट ऑफ आइस बिलो स्पेस डैश कितना दे दिया आपको 0.89 किलो कैलोरी. ठीक है, ये दिया आपको पर केजी ऑफ समथिंग समथिंग दे दिया. ठीक है, केजी डिग्री सेल्सियस और केजी केल्विन में ले लो, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा. ठीक है, और सीपी दिया तुमको 1.02 किलो कैलोरी डिग्री सेल्सियस या डिग्री केल्विन ले लो चलेगा. ठीक है, अब तुमको क्या करना है अल्टीमेटली भाई, हम लोगों को बोल दिया फाइंड आउट द कैपेसिटी ऑफ द रेफ्रिजरेटर यूज्ड. अभी ट्विस्ट है, सीधा सॉल्व करने मत जाना, ट्विस्ट दूंगा मैं अच्छा खासा झटका. ठीक है, हो गया कैपेसिटी, फाइंड द कैपेसिटी ऑफ द रेफ्रिजरेटर. Forget my English, it's very hard to improve English. ठीक है, चलेगा. और फ्रीजिंग पॉइंट ले लिया हम लोगों ने 0.8 डिग्री सेल्सियस माइनस का. ठीक है, नेगेटिव. ठीक है, 0.8 का माइनस डिग्री सेल्सियस, -8 डिग्री सेल्सियस. ठीक है, 0.8 बस सब आपको दिया है, निकाल लो. और टाइम ऑफ फ्रीजिंग भी दे देता हूँ तुमको मैं, चलेगा. हो गया, फाइंड आउट द आंसर, आंसर निकालो जल्दी. अब एक ट्विस्ट है कि एप्पल में पेस्टेंट ही मॉइस्चर है, 65% मॉइस्चर कंटेंट है, मतलब वाटर है. ये ट्विस्ट है, उखाड़ो चलो जल्दी फास्ट. 2 मिनट दिया मैं, एवरीवन फास्ट, 2 मिनट्स क्विक आंसर. अभी 15:29 हो रहा है, आई विल बी टेकिंग इन 15:31 में मैं स्टार्ट कर दूंगा सॉल्व करना. ठीक है, क्योंकि आज 3-4 अच्छे अच्छे टॉपिक उठाने हैं. ठीक है, चलेगा, चलो फास्ट गो ऑन. 2000 kg of apple stored at temperature -5 degree Celsius. भगवान की दुआ से 17 degree Celsius कश्मीर में है. ओके, सीपी दे रखा है बिलो. ओके, बिलो मतलब सीपी डैश बिलो फ्रीजिंग पॉइंट 0.89 एंड सीपी 1.02 दिया है. मैंने मजदूरी करके दिया है, क्वेश्चन बहुत लंबा चौड़ा होगा, 4-8-10 लाइन का क्वेश्चन होगा और तब जाके अल्टीमेटली कुछ नहीं, ऐसा ही निकालना है सीधा संग सिंपल धड़ करके. ठीक है, आया हुआ है गेट में सवाल 2007 में एग्री इंजीनियरिंग में. चलो चलो जल्दी फास्ट कम ऑन. तब तक एक नया क्वेश्चन निकालता हूँ, नया टॉपिक, टॉपिक नंबर 4 बोल, मजा आएगा, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है थिकनेस कैलकुलेशन का. रद्दी क्वेश्चन भी है थिकनेस वाला और अच्छा भी है.
क्योंकि वहाँ पे कभी कभी बंदों को OHT ओवरऑल हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट OHTC में कन्फ्यूजन हो जाते हैं, ठीक है। और तुम फ्रीजिंग टाइम में भी बहुत बंदे कन्फ्यूज आते हैं, देख लेंगे चलेगा। आई एम होपिंग क्विक आंसर। राहुल, राहुल पटेल, राहुल राठी, टू आर देयर, शिवानी इज देयर, आई थिंक व्हाट वाज दैट गर्ल नेम, ग्रीष्मा, शी डिडंट जॉइन। अरे आया आंसर 32 ऑलरेडी। आर यू गाइस देयर और आई थिंक यू गाइस स्लेप्ट। चलो मैं सॉल्व करूंगा, नहीं हुआ तो -1 डालो और हो गया तो +1 डालो विद आंसर। चलो आरंभ करते हैं। इज इट कंफर्टेबल विद हिंदी इंग्लिश और यू गाइस ओनली वांट इन इंग्लिश और ओनली इन हिंदी? ओनली इन हिंदी यार मेरे बस से बाहर है, और ओनली इन इंग्लिश वो भी मेरे बस से बाहर है। ओके चलो शुरू करते हैं। गुलाबी पेन से लिखेंगे, चलिए शुरू करते हैं। ओके सो थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाओ यार, थोड़ा कमेंट वमेंट डालो। तुम लोग कमेंट नहीं डालता है, चुपचाप बैठा रहता है। मोहन इफ यू कांट सॉल्व जस्ट लेट मी नो। आवाज आ रहा है क्या मेरा? यार स्टिल नो वन हैड कमेंटेड एनीथिंग। हम चलते हैं। ओके सो दिया क्या है? एम मासवा कितना दिया है? 2000 kg। चलेगा। लैम्डा दिया होगा तुमको कुछ कुछ, नहीं दिया क्या मैंने लैम्डा? अच्छा गलती किया, वो इसीलिए नहीं आंसर आया। लैम्डा तो दी ना, लैम्डा नहीं दिया क्या? नहीं दिया, मान लो यार लैम्डा। अच्छा बहुत सिंपल है, वाटर का ही मान लो लैम्डा, और नहीं भी मानो तो भी होता यही है वाटर के लिए, ये होता है। एज्यूम कर लिया करो यार, ये तो बहुत सिंपल है। ओके किशोर एम ने निकाला है कुछ कुछ लाइक ही है, गॉट द आंसर 1.21। ओके अकॉर्डिंग टू किशोर 1.21 इज द आंसर। ओके अभी देखते हैं, पुट द यूनिट ऑल्सो किशोर, डोंट जस्ट पुट 1.2। क्या यूनिट में आंसर दे रहे हो तुम लोग? ओके इज इट टन, इज इट किलो जूल, एनीथिंग, जस्ट गो ऑन। चलिए शुरू करते हैं। अभी आंसर पेन पेन थ्री थ्री फोर हमको पता है, आगे कुछ होता है इग्नोर मारो, नहीं होता वैसे तो। ओके देन व्हाट वाज द सीपी डैश गिवन इज 0.89 यूनिट है, कुछ कुछ नहीं लिखेंगे हम, हमको जरूरत नहीं है अभी, यूनिवर्सिटी एग्जाम नहीं दे रहे हैं। ओके सीपी इट्स गेटिंग अराउंड 1.02, लेट मी चेक, 1.02 किलो कैलोरी। ओके किलो कैलोरी है, हाँ यूनिट लिखेंगे, इंपॉर्टेंट है, 1.02। ओके कूल है। सो कैन यू गाइस टेल मी व्हाट इज द कन्वर्जन रेट ऑफ किलो कैलोरी टू किलो जूल?
हेलो। कैलोरी जॉल में तुम आंसर बता सकते हो? नहीं। ओके, राइट डाउन। 1 कैलोरी इक्वल टू 4.18 जूल। मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा। सीपी डैश हम लोग निकाल लेंगे। सीपी डैश निकालना है ना? होल्ड ऑन, कैलकुलेटर ऑन करते हैं। 0.89 मल्टीप्लाई बाय 4.18 आपका आएगा 3.72। ओके, 7 O2। और सीपी आएगा आपका 4.18 मल्टीप्लाई बाय 1.02, यह आएगा आपका 4.2636। यह आपका आ जाएगा किलो जूल पर केजी केल्विन में। ठीक है, सिंगल यूनिट को ट्राई करो हमेशा। और लेमडा, लेमडा आपको क्या दिया वहां पे? 334, लेकिन बोल रहा है कितना? 65%। तो 0.65 आपका वाटर परसेंट है इनटू 334 कर लो। आंसर तो जल्दी फटाफट खत्म हो गया क्वेश्चन यहाँ पे। टू वन सेवन पॉइंट वन किलो जूल पर केजी, ये ले लिया हम लोगों ने सीधा। अब आंसर आएगा, अब आंसर नहीं रुकना चाहिए। ठीक है, बहुत सिंपल आंसर है। तो क्यों हम लोगों क्या आएगा? 2000 मल्टीप्लाई बाय वो कितना है? 4.2636। इनिशियली 17 डिग्री पे था, 17 माइनस 0.8, फॉरगेट अबाउट नेगेटिव साइन, प्लस 2000 इंटू लेमडा डैश कितना है? 217.1। ठीक है, प्लस 2000 इंटू आपको स्टोर कितने में करना है? माइनस 5 पे, मतलब 5 माइनस 0.8। कैलकुलेट करो धड़ करके आंसर आएगा। ठीक है, सो 2000 मल्टीप्लाई बाय 4.2636 मल्टीप्लाई बाय 16.2, ओके, प्लस 2000। बहुत तगड़ा आंसर आ गया। मल्टीप्लाई बाय 217.1 प्लस 2000। सीपी मल्टी नहीं किया, ठीक है, कर लेना। 3.702 मल्टीप्लाई बाय 4.2 डिवाइड किया 36,000 से, 36,000 सेकंड दिया है ना, 16.16। मैंने टाइम कितना दिया? टाइम देखने का, 36,000 दिया है ना। तो किशोर जस्ट टेक योर आंसर, इट्स वेट, तुम लोग कंफ्यूज हो जाओगे क्या किया। लेट मी डू वन थिंग, ये लोड आपका आया है, ये सिर्फ जनरल आया है, इसको टाइम से भी डिवाइड करना पड़ेगा। 60,3437.44। अब इसको 36,000 से डिवाइड कर दो, ये जूल बैट, क्योंकि ये आएगा किलो जूल में और ये आपका सेकंड में। तो अल्टीमेटली हैव टू गेट द हाउ मच इट विल बी कमिंग, 16.76 किलोवाट। ठीक है, गाइस एम आई ऑडिबल? नहीं हो तो बोलो यार, डोंट फील साई। अरे यार, यू गाइस आर नॉट एक्टिव सो इट्स गेटिंग लॉट्स ऑफ टाइम। शिवानी शर्मा, यू हैव आंसर्ड राइट, बट आई वॉन्ट आंसर, फाइनल आंसर टू बी राइट, नॉट द डिटेल्स ऑफ कैलोरी टू जूल। ओके, चलो यहाँ पे हम लोग एक टॉपिक खत्म करेगा, कंसेप्ट नंबर वन, हम लोग कंसेप्ट नंबर टू भी जम करेगा। आई विल नॉट हैव एनी डाउट, जस्ट रिंग मी आफ्टर दिस क्लास। कुछ भी डाउट हो, कुछ भी पर्सनल डाउट, रिंग मी, नो इश्यू, आई टेक यू कॉल। ओके, कंसेप्ट टू हम लोग डायरेक्टली फ्रीजिंग टाइम में जम करेगा, कुछ नहीं है। उससे पहले हम लोगों को सी ओ पी कैलकुलेशन, जहाँ पे बहुत सारे लोग जो थर्मो ने लिया वो मार्क आ जाएगा, सी ओ पी कैलकुलेशन। ठीक है,
or if you guys haven't in thermal also if you haven't touched it, no worry, I'll check it out here. बहुत ईजी में समझाएंगे, बहुत ईजिली और ईजिली समझ में आना चाहिए. एक ग्राफ बनाओगे तुम्हारा आंसर आ जाएगा. ओके, सो अल्टीमेटली हम लोग पहले बात करते हैं वेपर कंप्रेशन. ठीक है, ये इससे बहुत क्वेश्चन आता है. VCR, ठीक है, VCR बोलते हैं, वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल, VCRC, वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल्स. ओके, सो जस्ट प्लीज पुट वन, अगर अभी तक समझ में आया, नहीं आया तो माइनस वन डालो. प्लीज पुट वन, प्लस वन फॉर गेटिंग एवरीथिंग एंड माइनस वन फॉर नॉट गेटिंग एनीथिंग. ओके, ठीक है, चलिए चलते हैं. ओके, नेक्स्ट इज काला पेन लेंगे. ठीक है, तो पहले एक नॉर्मल स्ट्रक्चर बना लेते हैं ना यार, क्योंकि किसी ने बोला है स्ट्रक्चर से ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है लोगों को. ठीक है, तो पहले हम स्ट्रक्चर बना लेंगे इजी वे में, बहुत अच्छे से समझ में आएगा, डोंट वरी. ठीक है, एवरीथिंग विल बी एक्सप्लेन इन अ क्लासिक मैनर. ओके, यहाँ पे आपका हो जाएगा कंडेंसर. क्या करता है कंडेंसर? Put a comment in the box, just define in single line what is condenser meant for in refrigeration cycle. ठीक है, और उसके बाद आपका compressor आ जाएगा. कुछ कुछ diagram अलग होगा, don't mind, मर जाएगा. पहले बोला था कि बहुत गंदा diagram होगा. ओके, evaporator. ठीक है, यहाँ से ओके, सो इसको हम लोग, इससे कोई मतलब नहीं है, we don't have any relation. Or our means personal interest in particular this thing. We have interest in this thing. That is temperature versus entropy diagram. यहाँ से हम लोगों का पूरा solve होगा. और those who are taking thermodynamics, try to understand this particular graph. I will explain you lots of cycles with this graph only. ये graph से सारे cycles हो जाएंगे. Okay. So what generally happen in refrigeration cycle? यहाँ से आपका, I'll just draw another pen. ये लाइन डॉटेड होगा. ओके, सो इट्स आइस एंथाल्पी प्रोसेस, कांस्टेंट एंथाल्पी प्रोसेस. ओके, कांस्टेंट एंथाल्पी प्रोसेस. और इट्स आल्सो नोन एज आइस एंथाल्पी प्रोसेस. ओके, चलेगा. ठीक है, चलिए शुरू करते हैं. शिवानी शर्मा इस watching this lecture or other guys also, because no one is commenting below yaar, no one is putting answer also, so it's demotivation man. Next time I will not cover in YouTube, then I'll just go for Google Meet, that will be much better for me I guess. Theek hai, condenser. Okay, chalega. Yahan pe four lal wire se use kar, 1, 2 and 3. Theek hai, ye refrigeration cycle generally, to yahan se aapka work done apply hota hai. Theek hai, वर्क इनपुट, और अल्टीमेटली यहाँ से आपका लोड रिमूव होता है. लोड रिमूव किया तो अल्टीमेटली आप फ्रीजिंग पे पहुँच जाओगे. ठीक है, नो नीड टू वरी अबाउट थिंग्स. अभी हम लोगों को अगर पर्सनल इसी टॉपिक के लिए काम करना है तो इसी से ध्यान रखना. ठीक है, ओके, यहाँ थे हम लोग. ओके, सो सिंपल वर्ड में, वॉट इज COP? दैट इज, डोंट से कोफिशियंट ऑफ परफॉर्मेंस. अरे भाई वो तो पता है, उसके अलावा वॉट इज इट जनरली मीनिंग? इट्स जस्ट लाइक अ, इट्स रेशियो ऑफ हीट रिमूव. ओके, सो हीट रिमूव को अपन रेफ्रिजरेशन टर्म्स में क्या बोलेंगे? रेफ्रिजरेशन इफेक्ट, RE. डिवाइडेड बाय वर्क गिवन और वर्क इनपुट, टेक्नोलॉजिकल भाषा में चलेगा. ओके, सो आई गो बैक अगेन टू द ग्राफ, नो वरी. सो आसान भाषा में कैसे लिख सकते हैं इसको? जो अभी तुम लोगों ने लॉड कैलकुलेशन किया ना, लॉड, वही हम रिमूव करना है. लॉड डिवाइडेड बाय वर्क गिवन, खत्म. आंसर आ जाएगा आपका COP. अब ये लोग क्या घुमाएंगे तुमको, वर्क दे देंगे, लॉड पूछ लेंगे, COP दे दिया जाएगा. ओके, गिवन गिवन नॉट गिवन, फाइंड आउट. ओके, एक ये क्वेश्चन आ जाएगा, फिर गिवन गिवन नॉट गिवन चलेगा, एक टाइप का ये क्वेश्चन आ जाएगा. अनदर, गिवन गिवन एंड दे विल आस्क टाइम फ्रॉम हियर, चलेगा. इस टाइप के क्वेश्चन पूछाएंगे, बहुत इजी क्वेश्चन होंगे. एट द एंड ऑफ द सेशन वी विल हैव सम क्वेश्चन. नाउ
अभी मेन मेन चीज बात है, आपको आईआईटी ये बहुत कम पूछेगा, अब थोड़ा थर्मोडायनेमिक्स का कॉन्सेप्ट लगाएगा वो, ठीक है, थोड़ा ग्राफ में एरर है देख लेना, ठीक है, तो ये 2, 1, 3 एंड 4 ये ना ग्राफ चलेगा। चलो तो अल्टीमेटली यहाँ पर लोड हमारा क्या है ये, तो हम लोग एच के टर्म्स में बात करेंगे, तो एच फोर एच वन कौन सा बड़ा है, एच वन बड़ा है, एच वन माइनस एच फोर, अब वर्क डन क्या है, एच वन एच टू माइनस एच वन, एच टू माइनस एच वन चलेगा, मैं अच्छे से नीचे लिख देता है, सी ओ पी, ठीक है, एच वन माइनस एच फोर और एच टू माइनस एच वन। आने वाले दिनों में मैं एक और क्वेश्चन कराऊंगा इस पर बहुत अच्छा वाला, आई विल जस्ट मिक्स्ड, ठीक है, एक्स्ट्रा कूलिंग करवाएंगे हम लोग, और ऑल्सो उन्होंने सुपर कूलिंग, उस पर क्वेश्चन इस बार आ सकता है चांस है बहुत, या फिर हम लोग सुपर हीटिंग करवाएंगे, ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन करवाएंगे, जस्ट रिमाइंड मी वंस, ओके ओके, टिल नाउ एवरीथिंग इज क्लियर, आई गेस सबको क्लियर है फंडे, ओके साक्षी, आई ओके, वाई 0.65 इज अप्लाइड, देखो फ्रीजिंग में ओनली वाटर विल फ्रीज यार, अदर कुछ कार्बोहाइड्रेट एनीथिंग विल नॉट फ्रीज, ओनली वाटर विल फ्रीज, सो वो बोल रहा है कि 0.65% इज ओनली वाटर, ओके ऑफ द टोटल, सो ओनली 0.65 विल गो अंडर फ्रीजिंग नॉट द अदर, ठीक है, तो लैम्डा द फेज कन्वर्शन विल टेक्स प्लेस ओनली इन दिस 0.65% ऑफ द मास नॉट द पर्टिकुलर, सो हम लोग या मास को 0.65 से मल्टीप्लाई कर लो या लैम्डा को, हम लोग कन्फ्यूज नहीं होगा कि 2000 हम लोग सीधा कॉमन लेके मल्टीप्लाई कर सकता है, सो वॉट विल डू, विल कन्वर्ट लैम्डा इनटू लैम्डा डैश, आई थिंक टिल नाउ ये क्लियर हो गया, लैम्डा डैश कन्वर्ट हो गया, मीन्स इट्स ओनली दिस लैम्डा इज एसोसिएटेड विद ओनली दैट 0.65 अमाउंट ऑफ दैट पर्टिकुलर थिंग, अब हो जाएगा, कुछ लोग क्या करते हैं, व्हाट दे डू, दे जस्ट मल्टीप्लाई दिस 0.65 इन दिस 2000, अल्टीमेट क्या नुकसान होगा, हियर इफ यू गो विद दिस यहाँ पर 2000 यहाँ से कॉमन आ जाएगा, सो यू विल हैव वन फैक्टर आउट ऑफ दैट, देन यू मल्टीप्लाई एंड गेट द आंसर, इसीलिए व्हाट आई डिड, आई जस्ट इसको सॉर्ट आउट कर लिया, ट्राई टू लर्न न्यू थिंग्स ऑफ कैलकुलेशन, कंसेप्ट हमको पता है, हाउ टू सॉर्ट योर कैलकुलेशन, दैट इज अवर मेजर टास्क, और वो आएगा प्रैक्टिस से, ठीक है, और प्रैक्टिस कैसे होगा, लार्ज नंबर ऑफ क्वेश्चन करो, ठीक है, आई थिंक इस टिल नाउ हियर तुम लोग समझ गए, साक्षी इज इट क्लियर, जस्ट प्लीज पुट वन, ओके टिल हियर वी हैव डन, ओके नेक्स्ट लेट्स जंप टू अवर मेजर थिंग दैट इज फ्रीजिंग, वहाँ बहुत लोगों को डाउट थे यार, वन इज अक्षय गड़े, आर यू हियर अक्षय, आर यू हियर भाई अक्षय, यहाँ हो क्या, प्लस वन डाला यार, अरे बड़ा रद्दी कर, सो कंसेप्ट ऑफ फ्रीजिंग सिंपल एक इक्वेशन आता है प्लैंक्स इक्वेशन करके, फ्रीजिंग टाइम फ्रीजिंग ड्राई फ्रीज ड्राइंग टाइम्स में कल बताऊंगा, ठीक है, प्लैंक्स इक्वेशन बड़ा रद्दी इक्वेशन है यार,
आधे लोगों को याद नहीं होता ऐसा बताते हैं। बहुत रद्दी क्वेश्चन, बहुत बहुत ज़्यादा ही रद्दी क्वेश्चन है। ठीक है, अक्षय गौड़े यहाँ पे। ओके भाई, देख फ्रीजिंग टाइम तो बहुत बार मेरे से कैलकुलेट करवाया है, इसी क्वेश्चन है, अभी देखते हैं। ठीक है, चलेगा चलेगा, चलो आगे बढ़े। हाथ दुख रहा है यार। ओके सी, प्लैंक्स इक्वेशन क्या है? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, टाइम टाइम ऑफ फ्रीजिंग पूछ रहा है अल्टीमेटली। ठीक है, यहाँ पे होगा आपका क्या, लैम्डा मल्टीप्लाई होता है किससे, कोई लिख के बताएगा इक्वेशन कि मैं लिखूं? हेलो, आर यू गाइस देयर? चलेगा नहीं? ओके, मैं पूरा डिराइव नहीं करूंगा, सीधा आंसर लिखेंगे अपन, नहीं तो मैं मास को वॉल्यूम से डिवाइड करके फिर रो बनाता। सीधा लिखेंगे रो लैम्डा, ठीक है, अपॉन में टेम्परेचर ऑफ फ्रीजिंग माइनस टेम्परेचर ऑफ कूलिंग मीडियम। ठीक है, ओके, यहाँ से आएगा आपका पी, कुछ लोग समझते हैं पी ए, तो पी ए नहीं है भाई, पी डॉट ए है, पी ए वो अंडरस्कोर वाला नहीं है, चलेगा। उसके बाद एच रो ए स्क्वायर के। ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन है, याद होना चाहिए, बहुत इजी क्वेश्चन, बहुत। ठीक है, रो लैम्डा टी एफ माइनस टी सी, और यहां पे सेम कंसेप्ट, आई विल राइट विद रेड पेन। भूल जाओ साइन, और एक और करेक्शन है, रब का होता है भाई, टी सी माइनस टी एफ होता है। ठीक है, करेक्ट, उस इक्वेशन में भले टी सी टी एफ माइनस टी सी होता है, बट हम लोग क्या करेंगे, साइन भूल के काम करेंगे, तो टी सी माइनस टी एफ लिखो, सीधा आंसर आएगा, कट से आंसर आएगा। चलो चलने दो, यहाँ तक कोई डाउट? एक सवाल लिखो जल्दी जल्दी, फास्ट क्विक। क्विक गाइस, क्विक, एक सवाल लिखेंगे जल्दी, मैं सॉर्ट आउट जल्दी लिखूंगा। ठीक है, बड़ा आसान भाषा में लिखें, ठीक है, एक हम लोगों ने जार लिया, पहले कहानी सुन लो, ठीक है, उसके बाद सवाल करना, कहानी सुन लो, कहानी अगर ऑफिशियल गेट एग्जाम में होगी तो वो बहुत बड़ी होगी। कहानी नंबर दो, ओके, स्टोरी नंबर टू, ओके, समवन, लेट्स टेक, ओके, अक्षय ले लिया, ठीक है, अक्षय, व्हाट ही डिड, ही इज अ मीट प्रोड्यूसर, ओके, मीट प्रोडक्शन प्लांट है इसका, ठीक, एंड ही यूज्ड टू मेक फ्रोजन मीट बाय द हेल्पिंग ऑफ ग्राउंड मीट, सो व्हाट ही डिड, ही टुक अ जार, जार, ठीक है, जार लिया, इसमें डाल दिया ग्राउंड मीट, ठीक है, और इस जार को उसने दो तीन दिन तक ऐसा रखा, ठीक है, सो द मीट कन्वर्टेड इन द फॉर्म ऑफ जार, जार के फॉर्म में ही मीट आ गया, बाद में उसने जार रिमूव किया, रिमूव द जार, एंड इट टुक द सेम शेप ऑफ सिलेंडर, ठीक है, इसका डायमीटर कितना ले लिया हम लोगों ने, 0.5, ज़्यादा हो जाएगा, आसान भाषा में लिखते हैं 5 सेंटीमीटर, ठीक है, 5 सेंटीमीटर का ये हो गया आपका ग्राउंड मीट बन गया वो, ठीक है, ये मीट फॉर्म में आ जाएगा इन फॉर्म ऑफ सिलेंडर। अब आईआईटी इसको कैसे लिखेगा, ग्राउंड मीट इज फिल्ड इन अ जार हैविंग 5 सेंटीमीटर डायमीटर एंड एट आफ्टर 2 डेज द मीट इज हैज टेकन द सेम स्ट्रक्चर ऑफ दैट पर्टिकुलर जार, नाउ दैट पर्टिकुलर मीट इज कैप्ट इन द फ्रोजन फ्रीजिंग कंडे क्या बोलते हैं उसको, चैम्बर, एंड इज फ्रीज्ड एंड बाय द हेल्प ऑफ अ फ्रीज कूलिंग मीडियम और हैविंग टेम्परेचर समथिंग समथिंग, ऐसे करके कहानी बना के देगा 4-5 लाइन में, जो तुमको 2 मिनट खा जाएगा, नहीं हमको उछना नहीं करना, इजी मैं आंसर निकालेंगे, ठीक है, सो
दिस वॉज फर्स्ट थिंग. नाउ इज सेइंग दैट टी सी कूलिंग मीडियम का टेम्परेचर हम लोग ले लें -30°C, चलेगा ठीक है. और फ्रीजिंग टाइम ऑफ पर्टिकुलर मीट लेते हैं, चलो ये भाई चिकन का मीट ले लेते हैं, उसका कम होता है. तो चिकन का मीट का हम लोग ले लिया 1.13°C नेगेटिव का, चलेगा. ये दो चीज़ें याद रखना है हमको. ओके, नाउ लैम्डा ऑफ पर्टिकुलर मीट इज 560 kJ/kg. अब वो अंकल खेलेंगे, सीधा आंसर दे देंगे, कैलकुलेट करवा लेंगे फ्रीजिंग टाइम. एक उससे भी काम हो जाएगा, दूसरा एच वेच दिया होगा. ओके, एच भी दिया होगा, सी भी के भी दिया होगा, इट विल बी गिवन. ओके, डोंट वरी, माय वर्क इज जस्ट टू हेल्प यू गाइस इन द स्टोरी, कैसे स्टोरी बनेगी उसकी. तो 560 दे दिया, ठीक है. अब वो बोलेगा कि 0.82% ऑफ द पर्टिकुलर मीट इज ड्राई सॉलिड पार्ट. मतलब क्या है, मीन्स 18% इज द वाटर कंटेंट, ओनली दिस 18% विल बी फ्रीजिंग, बस खत्म. कट से वही लैम्डा को कन्वर्ट करो आप लैम्डा डेस में एंड जस्ट गेट द आंसर. लैम्डा डेस में कन्वर्ट करो एंड गेट द आंसर, प्लग इन एंड गेट द आंसर. ओके, आई जस्ट गिव द वैल्यू ऑफ एच के और टाइम निकालो जल्दी फास्ट, इन सेकेंड्स आई वॉन्ट. ओके, नो नो, इन गिव इन आवर. एच की वैल्यू ले लो तुम लोग, ले लो 20 W/m² केल्विन. याद रखना कौन सा के है, कौन सा के एच है. सो होल्ड ऑन, ओके, एक चीज बताना मैं भूल गया हूँ, जस्ट गो विद द यूनिट्स. ओके, एच और के, मीटर स्क्वायर होगा पर में तो आपका एच होगा, इट विल बी एच, एंड इफ इट इज वॉट पर मीटर देन इट इज के वैल्यू. ओके, सो कुछ भाई साहब बहन जी पूछेंगे कि व्हाट इज दिस पी एंड आर, अल्टीमेटली दे आर नथिंग, दे आर नोन एज सेपरेटर. एवरी लिविंग बींग हैव सम यूनिक प्रॉपर्टीज, वही वाला फंडा है. ओके, सो रिमेंबर थ्री टाइप्स ऑफ शेप ले ली हम लोगों ने, एंड जनरली वी हैव टू रिमेंबर ओनली द पी वैल्यू, आर वैल्यू ऑटोमेटिक आ जाएगी. पी आर इक्वल टू होता है पी बाय 4. तो रिमेंबर स्लैब से याद करेंगे, स्लैब सिलेंडर एंड स्पीयर. ओके, सो फॉर स्लैब इट इज हाफ, फिर बढ़ाते जाओ नीचे, बढ़ाते जाओ 1/4, तीन के बढ़ाते जाओ 1/6. सो इफ यू गॉट दिस यू कैन डायरेक्टली गेट इट, 1/8 मल्टीप्लाई करो 2 से 1/16, मतलब इसको 4 से डिवाइड कर दो 1/16, इसको 4 से डिवाइड 24. सिंपल, जस्ट रिमेंबर स्लैब सिलेंडर स्पीयर 1/2, 1/4, 1/6, रिमेंबर लाइक दिस, ऐसे याद करो, ठीक है. बहुत इजी में समझ में आएगा, बहुत इफेक्टिवली. और जस्ट नाउ गेट द आंसर, एवरीथिंग इज गिवन हियर, आई एम जस्ट गिविंग यू 2 मिनट्स, गेट द आंसर इमीडिएटली. यूज बस 7 लोग ही देख रहे हैं, इट्स डिमोटिवेटिंग गाइस. आजू गाइस, इज माय स्पीड इज नॉट गुड, माय एक्सप्लेनेशन इज नॉट गुड, व्हाट थिंग, कुछ लिखो यार ग्रुप में. अदरवाइज आई हैव टू स्टॉप दिस, आई हैव टू स्टॉप स्पेंडिंग माई टाइम ऑन यू गाइज. अगर दोनों वे से समझ मीन्स इफेक्टिवनेस इज नॉट कमिंग, देन वी विल, इफ़ यू गाइज आर फीलिंग दैट यूट्यूब में प्रॉब्लम है तो विल कम ऑन गूगल मीट, वहाँ पे इसी वे में डिस्कशन होगा. ओके, बिकॉज अल्टीमेटली आई डोंट हैव एनी लॉस, लॉस विल बी फॉर यू गाइज ओनली. ओके, इफ यू कैन सॉल्व दिस क्वेश्चन सॉल्व, आई विल जस्ट जंप टू अनदर टॉपिक, ठीक है. क्योंकि एंड ओनली 6 पीपल आर वॉचिंग, देन बेटर वी शुड कंडक्ट ऑन गूगल मीट, बिकॉज दिस यूट्यूब कंज्यूम लॉट्स ऑफ डाटा ऑल्सो फॉर मी, ठीक है. तो जिनको पढ़ना होगा यूट्यूब गूगल मीट पे आ जाएंगे, ज़्यादा बेटर होगा. ओके, सो वेयर वी आई वॉज, इसको सॉल्व करके तुम मुझे सेंड कर दो, जिन जिनको पर्सनल डाउट है पूछ लेना. ठीक है,
ओके सो सॉल्व कर लो क्वेश्चन और आंसर बता देना मेरे को अभी, और इसके बाद एक और क्वेश्चन लेगा अच्छा वाला. सो आई विल जस्ट ट्राई टू वाइंड इट अप बाय 4:30 बिकॉज़ आई हैव वन प्लेसमेंट मीटिंग. ओके ओके सो नेक्स्ट इज डेल्टा कैलकुलेशन और थिकनेस कैलकुलेशन. ये इंपॉर्टेंट है, इस साल पूछ सकते हैं, गुड प्रॉब्लम माइट कम दिस टाइम. 5 स्टार भी लगा लो भाई, बहुत अच्छा टॉपिक है. हर क्वेश्चन को एक स्टोरी की जैसे ट्रीट करो. ग्रीष्मा डेंसिटी जनरल ले लो यार, तुम 1050 ले लो जो जनरली मीट का होता है. रो होता है 1050 जनरली फॉर मोस्ट ऑफ द मीट्स. अब कुछ कुछ इसके एडवांस प्रॉब्लम है दैट आई विल एक्सप्लेन यू और आई विल जस्ट पुट सम और उसको एक साथ डिस्कस कर लेंगे. लाइक अदर वन आई हैव टू गिवन फॉर पर्टिकुलर सम थिंग्स. चाहे आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है. इसका एक सिंगल फॉर्मूला याद कर लो, बहुत ईजी में आएगा. पर इससे पहले एक मैं चीज़ पूछना चाहूँगा. आई जस्ट आस्क यू वन ब्रेन स्टोमर. ओके और ये इट माइट बी कम इन अ स्टेटमेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन. ओके हियर एक्सपांशन वॉल दिख रहा है. सो द क्वेश्चन इज व्हाई वी आर यूजिंग एक्सपांशन वॉल इन रेफ्रिजरेशन स्पेशली वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम्स. ओके व्हाई, व्हाट इज द रीजन? वी कैन यूज टर्बाइन ऑल्सो. सो इसका स्पेसिफिक और मैं टेस्ट में भी दिया हूँ ये पर्टिकुलर थिंग. ओके द पर्टिकुलर थिंग इज गिवन इन द टेस्ट ऑल्सो. तुम्हारा नेक्स्ट कमिंग 2 डेज में एक सेमी टेस्ट होगा जस्ट लाइक रियल गेट. ओके ऑल द सब्जेक्ट्स विल बी अवेलेबल फॉर यू गाइस. केमिस्ट्री मैथमेटिक्स जनरल एप्टीट्यूड सब कुछ मिलेगा वहाँ पे और तुमको सेलेक्ट करना होगा. और आई एम होपिंग यू गाइस विल स्कोर गुड बिकॉज 3 to 4 गाइस आर वॉकिंग बिहाइंड यू गाइस. तो आर ट्राई एंड वी ऑल्सो वॉन्ट सम फूड टेक्नोलॉजीज टू गेट गुड कॉलेज and just to boost this branch to next level. ठीक है चले. I'll repeat once why expansion wall is used in vapor compression refrigeration cycle, why we are not using turbines. ठीक है answer बताना. ठीक है सिंपल फॉर्मूला है इसका, बहुत ही रद्दी फॉर्मूला है. सो थिकनेस कैलकुलेशन इन स्क्रैप्ड सरफेस हीट एक्सचेंजर विच इज जनरली यूज फॉर फ्रीजिंग. ठीक है सो डेल्टा यू डेल्टा थीटा रो ऑफ आइस आइस लिखा है. ठीक है ध्यान से रख पढ़ना. अल लैम्डा एस मतलब आइस का बस. बट दिख बहुत सिंपल फॉर्मूला लग रहा है बट अल्टीमेटली आईआईटी सीधा नहीं पूछेगा. दे विल गिव यू एच वैल्यू दे विल गिव यू के वैल्यू एंड बाय द यूज ऑफ पर्टिकुलर
हीट ट्रांसफर कॉन्सेप्ट्स, दे विल आस्क यू टू कैलकुलेट 1 बाय यू, जो होता है सिंपली 1 बाय एच प्लस एक्स बाय के। सारा डाटा गिवन होगा, तुमको मजदूरी भी करवाएगा तो वो देख के मजदूरी करवाएगा। एंड दिस टाइप ऑफ पर्टिकुलर प्रॉब्लम विल कम इन 1 मार्क्स, आएगा भी तो 1 मार्क्स में आएगा ही, और 1 मार्क्स इज वेरी इंपॉर्टेंट। आई लूज 2 मार्क्स, आई लूज आईआईटी बॉम्बे। ठीक है, चलेगा। अब हम लोग 2-3 रैपिड फायर में क्वेश्चन करेंगे, जल्दी जल्दी फास्ट। ठीक है, गेट का प्रॉब्लम सॉल्व करेगा एक। कौन सा ईयर लेना? चलो 2020 लेना। आंसर आया उसका डेंसिटी वाले, मतलब मीट वाले का। इफ इट केम देन लेट मी नो, जल्दी जल्दी फास्ट। उसका आंसर आया क्या? अरे यार ये टाइम बहुत दे रहा है। नहीं आया गए साल क्वेश्चन, शायद नहीं आया है। नहीं आया। तो यहाँ क्लोज करते हैं। आई विल जस्ट सेंड 5-6 क्वेश्चन, गुड गुड क्वेश्चंस इन द ग्रुप, चेक कर लेना। और